પચીસ તારીખ સુધી હવામાન વિભાગ દ્વારા આગાહી કરવામાં આવી છે જેમાં વડોદરાને ઓરેન્જ એલર્ટ કરવામાં આવ્યું છે વડોદરાના પાદરા તાલુકાની વાત કરવામાં આવે તો પાદરામાં પણ ગરમીથી લોકો ત્રાહીમામ પુકારી ઉઠ્યા છે બપોરના સમયમાં પાદરાના જાહેર માર્ગો પર સુમસાન હાલતમાં જોવા મળ્યા છે ત્યારે બીજી બાજુ લોકો ઠંડા પાણીની લારી અને વૃક્ષ નીચે ગરમીથી રાહત મેળવવાનો પ્રયત્ન કરતા હોય તે પ્રકારના દ્રશ્યો પણ સામે આવ્યા છે હવામાન વિભાગની આગાહીના ભાગરૂપે પાદરા સામૂહિક આરોગ્ય કેન્દ્રના પવનકુમાર પણ પાદરા તાલુકાના શહેરની જાહેર જનતાને હીટવેટ સામે સાવચેતીના પગલાં લેવા માટે માહિતી આપી છે मेरा नाम डॉक्टर पवन कुमार जी है सी एस सी पादरा के अंदर मैं कहाँ यहाँ पर एक जे मेडिकल ऑफिसर काम करता हूँ अभी हवामान विभाग के द्वारा पूरे गुजरात के अंदर सावधानी रखने के लिए सूचना दी गई है बड़ोदरा जिले को ऑरेंज अलर्ट के अंदर रखा हुआ है आ, अपने को जब भी घर से बाहर निकलने की जरूरत पड़ती है तो आ, अपने को पूरा सूदी कपड़ा पहन के और पानी पी के घर से बाहर निकलना चाहिए ज़्यादा से कोशिश ये करनी चाहिए कम से कम घर से बाहर निकलने की ज़रूरत पड़े और अगर फिर भी बाहर निकलना पड़े तो ज़्यादा जाद, ज़्यादा से ज़्यादा प्रवाही लेने की कोशिश करें जैसे पानी नींबू पानी है या नारियल पानी और छाछ वगैरह हम इसके अंदर ले सकते हैं लू के लगने के ऊपर जैसे कि आपका जी मिचलाना या फीवर का आना बॉडी दर्द होना और आपको तो उल्टी जैसा है उबके आना और पसीना होना जैसी कोई भी तकलीफ हो तो आप घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है आप उस टाइम पे नींबू पानी पी सकते हैं और नज़दीक के हॉस्पिटल के अंदर आप अपनी मुलाकात ले सकते हैं शाम के समय पाँच बजे बाद भी अभी बहुत ज़्यादा गर्म हवा चलती है तो घर से बाहर निकलते टाइम उस टाइम भी आपको पानी पी के ना बाहर निकलना होगा और वा वापस घर जाते ही सीधे अपने को एसी में या ज़्यादा ठंडी जगह पर नहीं बैठना है थोड़ा समय देके उसके बाद ही ठंडा पानी पिए या ज़्यादा ठंडक वाली वस्तु में और ए के इनका यूज़ करें